जापान की गवर्नमेंट खासतौर वहाँ की रेलवेज अपने पैसेंजर का कितना ख्याल रखती है, इस फैक्ट से आपको पता चल जाएगा। दरअसल जापान का एक स्टेशन था जिसे वहाँ की गवर्नमेंट बंद करना चाहती थी, क्योंकि वहाँ से कुछ खास लोग ट्रैवल नहीं करते थे। और जब उस स्टेशन के अथॉरिटीज को पता चला कि एक लड़की इसी स्टेशन से ट्रैवल कर पढ़ने जाती है, तो उस सिर्फ एक लड़की के लिए उन्होंने पूरे स्टेशन को चालू रखा और बोले कि ये स्टेशन तब तक बंद नहीं होगा जब तक ये लड़की ग्रेजुएट नहीं हो जाएगी। और एक्चुअल में जब उस लड़की का ग्रेजुएशन पूरा हो गया तब जाकर उन्होंने उस स्टेशन को क्लोज किया। गाइस, जापानीज रेलवेज का ये काम सच में सराहनीय है।